हेलो एवरीवन। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास 9th की इंग्लिश की बुक बीहाइव का चैप्टर नंबर 7 पैकिंग, जिसके राइटर हैं जेरम। चलिए इसकी डिटेल्ड समरी पढ़ते हैं। द राइटर एंड हिज टू फ्रेंड्स जॉर्ज एंड हैरिस डिसाइडेड टू गो ऑन अ हॉलीडे। इसमें जो राइटर है जेरम और उसके दो दोस्त जिनका नाम है जॉर्ज और हैरिस, वे हॉलीडे पे जाने की प्लान बनाते हैं। वे वहाँ पे जाने का डिसाइड करते हैं। द राइटर सेड डैट ही वुड डू द पैकिंग। जो राइटर है वो कहते हैं कि वो इस हॉलीडे के लिए, इस ट्रिप के लिए पैकिंग करेंगे। ही थॉट नोबडी वॉज सो गुड एट पैकिंग एज ही वॉज। जो राइटर था वो सोचता है कि उसके जैसी पैकिंग कोई नहीं कर सकता। ही टोल्ड हिज फ्रेंड्स टू लीव द होल जॉब टू हिम। वह अपने दोस्तों को सारा काम उसके ऊपर ही छोड़ने के लिए बोल देता है। दे रेडिली एग्रीड, और वे दोनों तो मान जाते हैं। जॉर्ज स्प्रेड हिमसेल्फ ऑन एन ईजी चेयर। जॉर्ज एक कुर्सी पर बैठ जाता है आराम करने के लिए। ही स्टार्टेड स्मोकिंग अ पाइप। हैरिस पुट हिज लेग्स ऑन द टेबल एंड lit a cigar. The writer had not intended this. He had meant to boast about and make his friends do the work. He enjoyed giving directions while others worked. However, he did not say anything and started to pack. It took him a long time to do this packing, but finally he was able to finish it. He then strapped the bag. Harris एक टेबल पर अपनी टांगे रख कर बैठ गया और वह तो सिगार पीने लगा। पर राइटर यह नहीं चाहता था। राइटर तो चाहता था कि वह बस अपने दोस्तों को आदेश दे और वे काम करें। उसे दूसरों को आदेश देने में बहुत मज़ा आता था। बट उसने कुछ नहीं बोला और उसने पैकिंग स्टार्ट कर दी। उसे पैकिंग करने में बहुत टाइम लगा, बट फाइनली उसने पैकिंग ख़त्म कर दी। फिर उसने बैग बंद कर दिया। हैरिस आस्क्ड द राइटर वेदर ही हैड पुट द बूट्स इन। द राइटर लुक्ड राउंड। ही फाउंड दैट ही हैड फॉरगॉटन टू पुट द बूट्स इन। हैरिस ने राइटर को पूछा कि उसने जूते रख दिए। तो राइटर ने इधर उधर देखा, पर उसने पाया कि वह तो जूते रखने भूल गया। जॉर्ज लाफ्ड इन हिज यूजुअल वे। ही इरिटेटेड द राइटर। जॉर्ज हंसा। उसने राइटर को इरिटेट कर दिया, उसने राइटर को फ्रस्ट्रेट कर दिया। ही ओपन द बैग एंड पुट द बूट्स इन। उसने बैग खोला और उसके अंदर जूते रख दिए। देन इट केम टू हिज माइंड वेदर ही हैड पैक्ड हिज टूथब्रश और नॉट। फिर राइटर के दिमाग में आया कि उसने अपना टूथब्रश पैक किया है या नहीं। दिस वॉज अ थिंग विच ऑलवेज ट्रबल्ड हिम वाइल ट्रैवलिंग। ये वह चीज़ थी कि जब भी वह ट्रैवल करने के लिए जाता था, वह उसे हमेशा ही ये चीज़ तंग करती थी। सो ही वॉन्टेड टू बी श्योर वेदर ही हैड पुट इन द टूथब्रश और नॉट। तो वह यह श्योर करना चाहता था कि उसने टूथब्रश रखा है या नहीं। ही टुक आउट एवरीथिंग फ्रॉम द बैग। उसने बैग से सारा सामान निकाल दिया। ही कुड नॉट फाइंड द ब्रश इन इट। उसने पाया कि उसने बैग के अंदर ब्रश रखा ही नहीं है। ही फाउंड जॉर्ज एंड हैरिस ब्रशेस सेवरल टाइम बट नॉट हिज ओन। उसने जॉर्ज और हैरिस के ब्रशेस को बहुत बार पाया, पर उसे अपना ब्रश नहीं मिला। ही पुट द थिंग्स बैक वन बाय वन। उसने चीज़ों को एक के बाद एक दोबारा से रखना शुरू कर दिया। ही शुक ईच ऑफ द थिंग्स वाइल पुटिंग दैम बैक। उसने सारी चीज़ों को हिलाया। देन ही फाउंड द ब्रश इनसाइड अ बूट। फिर उसे एक जूते के अंदर अपना ब्रश मिला। नाउ ही हैड टू रीपैक द थिंग्स वंस मोर। अब उसे ये सारी चीज़ें दोबारा से पैक करनी पड़ी। When the repacking was finished, George asked him if he had put the soap in. Now the writer was feeling very irritated. कि जब उसने दोबारा से सारी पैकिंग कर ली तो जॉर्ज ने उससे पूछा कि उसने साबुन रखी है या नहीं। तो अब राइटर बहुत फ्रस्ट्रेट हो गया, वह बहुत इरिटेट हो गया। ही सेड दैट ही डिड नॉट केयर अबाउट द सोप। देन ही फाउंड दैट ही हैड पुट हिज तंबाकू पाउच इनसाइड द बैग।
उसने बोला कि उसने शॉप की तरफ तो ध्यान ही नहीं दिया और उसने पाया कि उसने अपना तंबाकू का पाउच एक बैग में रख दिया है। सो ही हैड टू रीओपन दिस। तो उसे बैग को दोबारा से खोलना पड़ा क्योंकि उसे तंबाकू का पाउच चाहिए था। ही शट इट अप फाइनली एट 10:05 PM। उसने सारी पैकिंग करके अपना बंद कर दिया रात के 10:05 तक। ओनली द आर्टिकल्स ऑफ फूड रिमेन्ड टू बी पैक्ड। हैरिस एंड George offered to do the rest of the work. The writer agreed at once. He sat down at one side. जो थोड़ा बहुता काम बच गया था वह हैरिस और जॉर्ज ने कहा कि हम कर लेंगे, तो राइटर एकदम से मान गया और वह एक साइड में बैठ गया।